अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइज़ आज हम बना रहे हैं मलाई टिक्का। तो जिसके लिए मैंने आपके सामने इंग्रेडिएंट जो है रखे हुए हैं और चिकन भी मैंने ले लिया है। चिकन के 2 मैंने थाई के पीसेस लिए हैं, जिसके साथ साथ मैं ऐड करूँगी इसमें क्रीम, योगर्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट और ये हमारा हरा मसाला है। इसमें हमने धनिया, पुदीना और हरी मिर्च का थोड़ा सा पेस्ट, एक्चुअली मेरे पास फ्रीज़ हुआ था तो मैंने वो निकाल के रखा है। और साथ ही साथ इसमें सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर और सोया सॉस, ये सब मैं चिकन में शामिल करने लगी हूँ। तो योगर्ट मैंने आपके सामने जो लिया था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट, सोया सॉस और ये जो ग्रीन मसाले मैंने आपको दिखाए थे वो, जिंजर गार्लिक पेस्ट और अब जो है इसमें मैं क्रीम ऐड करूंगी। क्रीम पूरा बॉक्स ऐड कर रही हूँ मैं इसमें, ठीक है। अगर आप इसको थोड़ा सा ड्राई रखना चाहते हैं तो आप क्रीम इसमें कम ऐड करेंगे और योगर्ट भी। मैं इसको थोड़ा सा इसके अंदर थोड़ा सा शोरबा जैसे इसको कहते हैं या रस कह लें, वो बना के रखूँगी। तो मैं आपको दिखाती जाऊँगी आगे। अच्छा, इसमें अब मैं साथ ही साथ जो है हमने ऑयल ऐड नहीं किया था, तो इसमें मैं थोड़ा सा ये ऑलिव ऑयल जो है मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि इसमें ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो इसलिए बस मैं थोड़ा सा ऑलिव ऑयल ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा मुझे कम लग रहा है बस। अच्छा जी, अब मैं इसको क्या करूँगी, कच्चे चिकन में ही चारकोल का स्मोक दे दूँगी। चारकोल स्मोक मैंने इसको दे दिया है अच्छे तरीके से। अब मैं इसको रिमूव कर लूँगी और अब जो है मैं इसका चूल्हा जला दूँगी और इसको मैं तेज़ आंच पे पकाना शुरू कर दूँगी। अच्छा जी, बबल्स आना शुरू हो गए हैं, तो मैं इसको बस एक दफ़ा और इसमें चम्मच चला के और इसको मैं कवर अप करके रखने लगी हूँ। और अब जो है इसकी जो फ्लेम है मैं उसको मीडियम कर दूँगी। अच्छा, मैंने इसको तकरीबन 7 to 8 मिनट्स कुक कर लिया था कवर अप करके। अब मैंने कवर हटाया है। अब मैं इसको इसी तरह जो है ना फुल फ्लेम पे
अच्छे से थोड़ी देर और कुक करूँगी, ताकि इसका जो थोड़ा थोड़ा पानी नज़र आ रहा है वो ड्राई हो जाए। अच्छा, पानी आप देख सकते हैं, यानी कि जो दही का पानी था और जो सारी चीज़ों का पानी था वो कितना खुश्क हो चुका है। अब हम इसको आगे पकाएंगे स्लो आंच पे। अच्छा जी, कढ़ाई मैंने उसी टाइम उतार दी थी। अब इसके बाद जो एक प्रोसीजर है जो हमें करना है वो ये कि ये इस तरह से आपने अपनी बोटी को होल्ड करना है और इसको चूल्हे पे अच्छे तरीके से हीट देनी है, ठीक है, दोनों साइड से। ये देख सकते हैं आप, बोटी ने कलर चेंज करना शुरू कर दिया है। इसी तरह से हम दोनों साइड्स को पकाएंगे और दोनों बोटियां जो हमारे पास थी, यानी कि दोनों जो हमारे पास थाई के पीसेस थे, उनको हम अच्छे तरीके से हीट देंगे। आपके पास स्टिक है, आप उसमें रो के भी कर सकते हैं। अगर आपके पास सीख है, आप उसमें डाल के कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप। तो आप देख सकते हैं दोनों बोटियों को मैंने अच्छे तरीके से कुक कर लिया है और उनका कलर भी चेंज हो गया है। अब मैं इसको क्या करूँगी, बिल्कुल लो मीडियम पे इसको अच्छे तरीके से 10 मिनट्स के लिए कुक करने के लिए रख दूँगी। चिकन का पानी और दही वगैरह सब कुछ खुश्क हो गया, ऑयल उसने छोड़ना शुरू कर दिया। अब हमारी चिकन अच्छे तरीके से पक चुकी है। अब हम इसको खाएंगे।